हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आदि यासिम। आज हम बनाएंगे वीडियो जो हमारी बकरी की तबीयत ख़राब हुई थी, चिंकी की। आपने देखा होगा वीडियो में, उसकी तबीयत ख़राब थी और उसको हमने बताया था आपके लिए हम दवाई वाली वीडियो भी लाएंगे। आज हम उसकी दवाई के बारे में बताने वाले हैं। हमारी वीडियो 2 दिन से नहीं अपलोड हुई यूट्यूब पे, क्योंकि 2 दिन से एक दिन परसों शुभ रात थी और हमने नफिल भी पढ़े थे, इसलिए हमारी वीडियो मैंने बनाई नहीं थी और हम बिज़ी थे थोड़े। तो फिर आज हमारा रोज़ा था, आज मैंने भी रोज़ा रखा था, इसलिए आज की वीडियो हमने बनाई है इफ्तियारी की। तो आपको वो यूट्यूब पे मिल जाएगी। अभी हमने वो अपलोड नहीं करी है, अभी हम उसको भी अपलोड करेंगे। और उस दवाई का नाम है बोरिक एसिड। तो अभी हम आपको वो दवाई दिखाते हैं। ये वो दवाई है। हमारी बकरी की आँख में जाला पड़ गया था, तो उसकी आँख ठीक नहीं हो रही थी और उसको एक आँख से दिख नहीं रहा था। उसकी दूसरी आँख में भी जाला बनना स्टार्ट हो गया था। तो पहले उसकी आँख सूज गई थी, फिर लाल हो गई थी और फिर उसके बाद वो उसकी आँख ठीक हो गई थी और फिर थोड़े दिन बाद उसकी आँखों में वाइटपन सा आने लगा था, जाला पड़ गया था। तो फिर हमने बहुत सारी दवाई यूज़ करी, तो कोई भी दवाई काम नहीं आई हमारे। तो फिर पापा ने सर्च करा तो हमें ये वाली दवाई मिली, बोरिक एसिड। ये देखिए, ये वो दवाई है और इसके अंदर हमने थोड़ी सी यूज़ कर ली, जो मैंने आपको अभी बताया। ऐसा रैपर निकलता है और इसमें वाइट कलर का पाउडर होता है, थोड़ा नॉर्मल वाइट कलर का पाउडर होता है वो। तो हमने उसकी आँख में ये पाउडर अपने हाथ में लेके उसकी आँख में भी छिड़का था, तो उससे कुछ नहीं हुआ था, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा था। तो फिर अभी दिखाता हूँ आपको। पहले इसको मैं डिब्बी में रख लूँ। तो फिर हमने उसको रख लिया था एक छोटी सी बोतल, स्प्रे वाली बोतल में। पापा वो बोतल लाए थे स्प्रे वाली, पता नहीं पापा कहीं से लाए थे स्प्रे बोतल। तो दिखाता हूँ आपको। वो थोड़े से पानी में, ये देखिए, इसमें बोरिक एसिड मिला हुआ है। ये देखिए, ये हमने अपनी बकरी की आँख में डाला था, ये पूरा भरा हुआ था। तो हमने एक हफ्ते उसकी आँख में ऐसी इससे थोड़ा थोड़ा छिड़का था। तो फिर एक हफ्ते तक हम छिड़कते रहे, तो उसकी आँख में अभी बिल्कुल ठीक हो गई है, उसकी आँख एकदम ठीक। तो अभी मैं उसकी आँख भी दिखाऊंगा आपको। पहले हमें इसमें जौन सी बोतल हो, बस स्प्रे वाली होनी चाहिए, या तो उसका मुँह धुला दे या स्प्रे वाली बोतल ले ले। इस बोतल के अंदर पानी डाल के और बोरिक एसिड को थोड़ा सा हाथ में लेके डिब्बे में डाल के उसके अंदर डाले, ज़्यादा ना डाले, बस उसको करके ऐसे मिक्स कर ले और फिर उसकी आँख में डाल दे, तो इसका कलर कुछ ऐसा हो जाएगा। तो इसमें करके उसकी आँख में ऐसे डाल दे, तो फिर उसकी आँख ठीक हो जाएगी। वो बहुत दिन तक बेचारी बकरी परेशान रही थी हमारी, तो फिर हमने ये दवाई यूज़ करी थी। हमारा जो छोटा बकरा था शहज़ादा बुग्गू, उसके भी हुई थी चिंकी से पहले, तो जब हमने उसकी वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन उसकी 2-4 दिन में दवाई देने से ठीक हो गई थी। तो हमने ये वाली दवाई नहीं दी थी, वो हमने वैसी वो डॉक्टर अंकल से बोल के ले ली थी। तो ये है बोरिक एसिड। जिसकी भी बकरी की आँख में तकलीफ़ हो या वाइट जाला पड़ा हुआ हो या सूजन में अगर वाइट जाला पड़ा हुआ हो, तो इस दवाई को यूज़ करें। बहुत अच्छी दवाई है। हमारी बकरी बहुत दिन तक ऐसी ख़राब उसकी तबीयत रही थी, तो फिर हमने इस दवाई को डाला तो ठीक हो गई।
ऐसे ना डाले उसके मुट्ठी में लेके पाउडर ऐसे ना छिड़के आग पे, तो फिर उससे कुछ भी नहीं होगा। हमने भी करा था लेकिन उससे कुछ भी नहीं हुआ। तो थोड़ा सा रैपर फाड़ के ऐसे लेके, ऐसा कलर होता है, थोड़ा थोड़ा ऐसा कलर होता है, एकदम वाइट कलर होता है, एकदम वाइट। तो ये बड़ा अच्छा होता है। इससे इंसानों की आँखों में भी अगर दर्द हो जाए तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब लाल हो जाए पूरी इंसानों की आँखों में भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये बड़ी अच्छी दवाई है। ये 20 ग्राम आई थी, ये देखिए 20 ग्राम। तो ये दवाई बड़ी अच्छी है, इसको यूज़ करें। इसका नाम है बोरिक एसिड। तो जिसकी भी बकरी की तबीयत ख़राब हो या कुछ बीमारी हो, बीमारी में तो नहीं, अगर ये बकरियों के मुंह में चला जाए तो उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है। तसावी अगर बकरी के मुंह के अंदर चला जाए तो उसकी तबीयत ख़राब होती है, उसको लूज़ मोशन भी लग सकते हैं। तो चलिए अब हम अपनी बकरी की आँख दिखाते हैं आपको। अभी हम ऊपर चलते हैं। तो हम ऊपर आ चुके हैं, अभी हम अंदर चलते हैं। ये बैठी हुई है। तो अभी हम आपको अपनी बकरी की आँख दिखाते हैं। ये देखिए, ये वो बकरी है। इसकी आँख अब एकदम ठीक हो चुकी है। चलिए अभी हम वीडियो को बंद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं। और अपनी बकरी के अगर किसी की बीमारी हो रही हो बकरों को, तो फिर उसको दवाई को यूज़ भी करें। तो अस्सलाम वालेकुम, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय। और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो मैंने कमेंट्स के लिए बोला था, किसी का भी कमेंट्स नहीं आता है। चलिए आपकी बार कमेंट्स करना मत भूलिए। बाय।